क्या तुमने सोचा कभी कभी हमारी हड्डियों में से चटकने की आवाज क्यों आती है? तो देखो, हमारी हड्डियों में जॉइंट्स होते हैं। इन जॉइंट के बीच में चिपचिपा गाढ़ा सा एक लिक्विड भरा होता है जिससे साइनोवियल फ्लूइड बोलते हैं। इस लिक्विड का काम होता है कि हमारे हड्डियों के मूवमेंट को स्मूथ बनाए, फ्लेक्सिबिलिटी बनाए रखे और दोनों हड्डियों को टकराने से रोके। पर होता क्या है, जब हम फिजिकल एक्टिविटी करते हैं या हम हमारी हड्डियों को खींचते हैं तो ये जॉइंट के बीच में लिक्विड है वो भी खींचेगा। इसी वजह से लिक्विड में एयर बबल बन जाते हैं। जब ये एयर बबल बनते हैं और फूटते हैं, जब पट पट चटकने की आवाज आती है।